नमस्कार, मैं हूं हिमांशु नाजवानी। आप देख रहे हैं आगाज की आवाज। आज की मुख्य खबरों में कल शाम 5 बजे राष्ट्रपति से मुलाकात करेंगे राहुल, पवार समेत विपक्षी दल के नेता। केंद्र सरकार द्वारा संसद में पारित किए गए 3 कृषि कानूनों के खिलाफ आज देश भर के किसानों ने भारत बंद बुलाया। इसका देश भर में मिला जुला असर देखने को मिला। भारत बंद को देश के सभी विपक्षी दलों ने अपना समर्थन दिया। इसी बीच केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने किसान नेताओं को शाम 7 बजे बैठक के लिए बुलाया है। इसमें सरकार और किसानों के बीच कानून को लेकर चल रही रस्साकसी पर चर्चा की जाएगी। वहीं बंद के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शिरोमणि अकाली दल के नेता प्रकाश सिंह बादल को फोन किया और उन्हें जन्मदिन की बधाई दी। आप देख रहे हैं आगाज की आवाज में हिमांशु नाजवानी। धन्यवाद।